My name is Nirav Mehta and I am in teaching field since last 7 years. Especially I teach IT. Now the main thing about this subject is computers, technology. Basically about myself, I am a software engineer, a website developer, MCA, Masters of Computer Application, and of course a hardware engineer also. I can help you regarding hardware, software, etc. Now, first thing about this subject. See, consider this as not I am telling only once. Consider this I am telling you 100 times. As 7 years of experience, what students are doing mistake. And you know what? In CA final, this subject is like headache for students. Ke yaar ye kaise clear ho jaye. Aur CS final ke liye of course ye headache ban sakta hai agar kuch main condition bata raha hu agar aap usko follow nahi karte hai to. So you need to follow each and every rule what I am telling you. Each and every rule. See, if you are following this rule, my promise this subject will be very easy. Because as your CS portion is very vast, so there are 11 chapters in this subject. 11 chapters in this subject. The best part of this subject is that you will be an IT literate. After few lectures, you will be an IT literate. The worst part is that if you remain absent, you will be always illiterate. So first, I will tell you some few things, how to crack this paper. Second, some rules. Third, then we'll start the subject. Now see this thing. This subject, Information Technology System Audit, comes for 100 marks. Comes for how many marks? 100 marks. Now what students are doing in this subject? First thing, why they are doing mistake? It is a technical subject, technical as well as logical. Technical as well as logical means what? Agar samjho maine wire ko cable bola, then it is correct. Par agar maine wire likha exam mein, then it is incorrect. I know it is wire, hum sab wire hi kehte hai. But agar maine wire likha, then it is incorrect. Jab tak wo cable hai, tab tak correct hai. To kuch technical terms hai jo aapko sikhne padenge. So first thing is technical. Second, suno. Key to pass in this subject, very important, very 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 important. Whenever I teach in class, bring stick notes or something to write, highlighter, because see आपकी एग्जाम्स में आपको छुट्टी नहीं रहती है. सो बिफोर वन डे इट इज नॉट पॉसिबल टू डू 11 चैप्टर्स. इट इज नॉट पॉसिबल टू डू दिस सब्जेक्ट. तो ये सब्जेक्ट ऐसा होना चाहिए कि आउट ऑफ 11 चैप्टर्स आपके 7 या 8 चैप्टर्स ऐसे होने चाहिए जो आपका क्लास में प्रिपेयर हो रहा है मेरे साथ. एट दैट टाइम आप इजिली कर पाओ उसको. And believe me, मैं वापस कह रहा हूं, as if it is your starting, आपका 6-7 लेक्चर हुआ है, फिर बाद में रिग्रेट नहीं करना पड़े. हमारे साथ, क्लास के साथ आपका पढ़ाई खत्म करो. ओके, अब सुनो. कोई भी गेम खेलने से पहले, बिफोर प्लेइंग एनी गेम, पहले उसके रूल्स जानने बहुत जरूरी है, ठीक है ना? या बिफोर वॉचिंग एनी गेम, अगर हमको वो गेम के रूल्स पता होते हैं ना,
तो हमें वो गेम देखने में मजा आती है, ठीक है। तो कुछ रूल्स है जो मैं आपको बताना चाहता हूं ऑफ आईटी। वो रूल्स क्या, वो डेफिनेशन है, टर्म्स है जो आज हम करेंगे, कुछ बेसिक टर्म्स है इन आईटी। वो पहले हम टर्म्स करेंगे, देन विल गो अहेड, ताकि आपका जो बेसिक कंसेप्ट है वो क्लियर हो जाए, ठीक है। हाँ, और सुनो, हाँ यस ओके ऐसा बोलते रहने का, ऐसे ऐसे पढ़े नहीं रहने का, सात सुनो। ये टर्म्स आपको लिखना नहीं है, सिर्फ समझना है। ऑफ कोर्स ये एग्जाम में दो दो मार्क के लिए आ चुका है और आ सकता है। अपने को बहुत सारे टर्म्स करने हैं, पहले समझ लो बेसिक, आपके चैप्टर्स भी है वो। सबसे पहला टर्म, व्हाट इज कंप्यूटर। सी आई विल ट्रीट यू पीपल एज जीरो, मैं ये समझूंगा कि आपको कुछ भी नहीं आता है, तो मैं शायद, हाँ सर यही समझो, तो मैं शायद वो जीरो से एक लेवल तक लेके आऊंगा। पर अगर मैं ये कंसिडर करूंगा कि नहीं आपको ये सब आता है, तो अगर मैं स्किप करूंगा तो आपको आगे डिफिकल्टी होगी शायद, अकॉर्डिंग टू मी, करेक्ट। यस कंप्यूटर्स, आप कुछ बता रहे थे मैडम, बोलो। कंप्यूटर इलेक्ट्रॉनिक मशीन। अब सुनो, अगर ये डेफिनेशन दो मार्क की है, मैं इसको शायद जीरो मार्क दू या तो वन फोर्थ मार्क दू, उसका रीजन है, आईटी का एक रूल है, कोई भी डेफिनेशन है ना आधी अधूरी मत लिखो, या तो लिखो ही मत, इट क्रिएट्स अ नेगेटिव इंप्रेशन इन द माइंड ऑफ चेकर। अब देखो क्या होता है मेरे बच्चों, उसने बोला कंप्यूटर एंड इलेक्ट्रॉनिक मशीन, मैं बोलता हूं प्रोजेक्टर भी एक इलेक्ट्रॉनिक मशीन है, मैं बोलता हूं फ्रिज भी इलेक्ट्रॉनिक मशीन है, एसी भी इलेक्ट्रॉनिक मशीन है, तो क्या ये सब कंप्यूटर है? आप समझ रहे हो मैं क्या बोल रहा हूं? आधी अधूरी डेफिनेशन से ना कंपैरिजन होती है। अब सुनो कंप्यूटर क्या है, ध्यान से सुनो। कंप्यूटर, हमने गन्ने का जूस पिया, गन्ना, ठीक है ना, गन्ने का जूस आपने कभी नोटिस किया है क्या है वो? वो भी इलेक्ट्रॉनिक मशीन ही है, इलेक्ट्रॉनिक मशीन विच एक्सेप्ट गन्ना, प्रोसेस इट एंड गिव्स द आउटपुट, करेक्ट। एक्सेप्ट गन्ना, प्रोसेस इट, गिव्स द आउटपुट। और एक चीज नोटिस करी क्या, जो गन्ना आता है ना, एक्सेप्ट गन्ना रहे ना, वो गन्ना सॉलिड स्टेट में रहता है, कौन से स्टेट में? जब प्रोसेस होके वो बाहर आता है तो लिक्विड स्टेट बन जाता है, मतलब जब आ रहा है तब वो सॉलिड है, और जब, मतलब जब जा रहा है तब सॉलिड है, एंड जब कमिंग आउट इट इज लिक्विड स्टेट, मतलब बीच में कुछ प्रोसेस हो रहा है, करेक्ट। सेम एज कंप्यूटर, सेम, कंप्यूटर इज एन इलेक्ट्रॉनिक मशीन विच एक्सेप्ट डेटा, इंस्टेड ऑफ गन्ना मैंने क्या बोला, डेटा, प्रोसेस इट एंड गिव्स द आउटपुट। मतलब अगर आप, मैं बोलू तो देखो, ये है कीबोर्ड, ये है सीपीयू, और ये है मॉनिटर। कीबोर्ड का एक वायर सीपीयू से अटैच्ड है, और सीपीयू से एक वायर मॉनिटर पे अटैच्ड है। मैं कीबोर्ड पे लिखता हूं हाई, यही हाई मुझे मॉनिटर पे दिखेगा, एम आई करेक्ट? करेक्ट। मैं कीबोर्ड पे लिखूंगा हाई, यही हाई मुझे कहां दिखेगा? मॉनिटर पे दिखेगा। मतलब सुनो, यहां से यहां कुछ इन हो रहा है, यहां से यहां कुछ आउट हो रहा है, अरे करेक्ट। अब स्टोरी सुनो, दो मार्क का टर्म है, एक बार आ चुका है, सुनो। अब सुनो, कंप्यूटर इट्स एन इलेक्ट्रॉनिक मशीन, फर्स्ट पॉइंट, विच टेक्स इनपुट, प्रोसेस इट एंड गिव्स द आउटपुट, विच एक्सेप्ट डेटा, प्रोसेस इट, गिव्स द आउटपुट, करेक्ट। फर्स्ट पॉइंट समझा? समझा। सेकेंड पॉइंट,
विच एक्सेप्ट डेटा, मतलब यहां से यहां इन हो रहा है तो यह है आई, ये क्या है तो यह है पी, ये क्या है ओ. सो कंप्यूटर फॉलोस आई पी ओ साइकिल. विच साइकिल? विच साइकिल? आई पी ओ साइकिल. सिंपल था ना? सेकेंड पॉइंट था ये. थर्ड पॉइंट, द बेस ऑफ कंप्यूटर इज हार्डवेयर सॉफ्टवेयर. खत्म. अब ये दो मार्क के लिए आता है. अब तुम इतना लिखोगे कंप्यूटर इट्स एन इलेक्ट्रॉनिक मशीन, तुमको नहीं मार्क्स मिलेगा. अब समझ रहे हो मैं क्या बोल रहा हूं? देखो उसने ट्राई किया, वो बहुत अच्छा है कि उसने बोला. अब समझ रहे हो? सो ट्राई करो हमेशा. सो कंप्यूटर इट्स एन इलेक्ट्रॉनिक मशीन विच एक्सेप्ट डेटा प्रोसेस इट गिव्स द आउटपुट. देयरफॉर कंप्यूटर फॉलोस आईपीओ साइकिल. द बेस ऑफ कंप्यूटर इज हार्डवेयर एंड सॉफ्टवेयर. डन. आपको कुछ भी पूछना है रिगार्डिंग दिस टर्म आप पूछ सकते हो. आगे करें? आगे सुनो, ये अपना पहला टर्म हो गया कंप्यूटर. अब दूसरा टर्म है अपना सॉफ्टवेयर. चल बता. सॉफ्टवेयर तो तुमको चैप्टर है, चैप्टर नंबर 4 पूरा सॉफ्टवेयर नाम का चैप्टर है. तो ये आंसर तो 6 मार्क के लिए भी आ सकता है और आ चुका है इनफैक्ट इन सीए फील्ड. मैं बता दूं डायरेक्ट? अब सुनो, सॉफ्टवेयर ध्यान से सुनो, बता रहा हूं. से ये है केल्सी, ठीक है? ये है केल्सी. मैं कर रहा हूं 2+3 इक्वल्स. क्या आंसर है? क्या आंसर है? 2+3 इक्वल्स. क्या आंसर है? 5. आंसर आया 5. अब स्टोरी सुनो. मैं कर रहा हूं 5+4 इक्वल्स. क्या आंसर है? अब मेरा फर्स्ट क्वेश्चन सुनो क्या है. मैं टच किसको कर रहा हूं? ऑप्शन दे रहा हूं, ऑप्शन दे रहा हूं. स्क्रीन को के केल्सी को? सोच समझ कर बोल. मैं टच किसको कर रहा हूं? स्क्रीन को के केल्सी को? सोच समझ कर बोल. मैं टच किसको कर रहा हूं? स्क्रीन को के केल्सी को? करेक्ट आंसर इज मैं स्क्रीन को टच कर रहा हूं. मैं अगर 10 बार भी बोलू ना सोच समझ के बोल तो आंसर नहीं पलटाने का. करेक्ट आंसर इज मैं स्क्रीन को ही टच कर रहा हूं. समझा? मैं स्क्रीन को टच कर रहा हूं मतलब मैं मोबाइल को टच कर रहा हूं. अरे करेक्ट, मोबाइल को टच कर रहा हूं मतलब मोबाइल हार्डवेयर है. अरे समझा? मोबाइल हार्डवेयर है. मोबाइल हार्डवेयर है. अब जैसे कि सुनो, मोबाइल उसके अंदर है एंड्रॉइड और उसके अंदर है केल्सी. करेक्ट. मोबाइल उसके अंदर है एंड्रॉइड और उसके अंदर है केल्सी. अरे करेक्ट ना? इज सिमिलर लाइक कंप्यूटर, उसके अंदर है विंडोज 7 और उसके अंदर है पेंट. अरे बराबर. मैं ऐसे बोल सकता हूं? अरे डन. आंसर सुना? टोटल 6 मार्क का आंसर है सॉफ्टवेयर. ध्यान से सुन, मैंने मोबाइल को क्या बोला अभी? तो मैं कंपेयर करता हूं तो मैंने कंप्यूटर को भी बोल दिया हार्डवेयर. एंड्रॉइड एंड केल्सी मान ले एक पल के लिए, मैंने बोल दिया सॉफ्टवेयर. अब सुन, मैंने केल्सी को क्या बोला? केल्सी को
सॉफ्टवेयर। अब देख मेरा आंसर सुन, 6 मार्क का आंसर है, टोटल 11 पॉइंट है। कंप्यूटर की एक और बात, आईटी की एक और बात, हमें एक भी टर्म या एक भी लाइन रट्टा नहीं करना है, इट हैज अ मीनिंग, लॉजिकल है, बहुत मजा आएगी आप लोग को। अब सुनो, मैंने कैलसी को बोल दिया सॉफ्टवेयर, क्या बोल दिया, सॉफ्टवेयर, फर्स्ट पॉइंट, सॉफ्टवेयर इज बिटवीन यूजर एंड हार्डवेयर, समझ में आया ना, सॉफ्टवेयर इज बिटवीन यूजर एंड हार्डवेयर, सॉफ्टवेयर, सेकेंड पॉइंट, सॉफ्टवेयर अलाउस यूजर टू इंटरेक्ट विथ हार्डवेयर, सॉफ्टवेयर अलाउस यूजर टू इंटरेक्ट विथ हार्डवेयर, करेक्ट। थर्ड पॉइंट, सॉफ्टवेयर वी कैन सी बट कैनॉट टच, टू मै एम टचिंग हार्डवेयर, थर्ड पॉइंट समझा। फोर्थ पॉइंट, फोर्थ पॉइंट ध्यान से सुनो, फोर्थ पॉइंट, विदाउट सॉफ्टवेयर हार्डवेयर इज ऑफ नो यूज, इसका कोई मतलब ही नहीं है, अगर इसके अंदर कुछ नहीं है, एंड्रॉइड नहीं है, डब्बा कुछ काम का नहीं है, अरे करेक्ट। विदाउट सॉफ्टवेयर हार्डवेयर इज ऑफ नो यूज, करेक्ट। नेक्स्ट पॉइंट, विदाउट हार्डवेयर सॉफ्टवेयर इज ऑफ नो यूज, 5 पॉइंट खत्म। अब ध्यान से सुना, 6 पॉइंट। अब एक बार है ना, मैं इंटरव्यू के लिए जाता हूं, इंटरव्यू के लिए जा रहा हूं, ठीक है, ये लड़की मेरा इंटरव्यू लेती है, ये बोलती है, ओए क्या आता तन्ने, क्या आता तन्ने, क्या आता तुझे, बोला ओए मैडम पेंट आता मन्ने, पेंट, तो बोलती है वो पड़ा कंप्यूटर ऑन कर और एक अच्छी सी पेंटिंग करके बता, बोला ठीक है मैम, डन। मैं कंप्यूटर की तरफ जाता हूं, स्विच ऑन करता हूं, भगवान को याद करते, भगवान आज बचा लेना, क्यों, हकीकत तो मुझे पेंट भी नहीं आता है, पर इंटरव्यू में बोलना था तो बोल दिया। अब जैसे ही पीसी ऑन करता हूं, एक एरर मैसेज आता है, विंडोज 7 इज करप्टेड। तो मुझे बता, जब तक 7 चालू नहीं होगा तब तक पेंट चालू होगा क्या, नहीं समझे तो पूछा, 7 पता नहीं क्या है, नंबर है, जब तक विंडोज 7 चालू नहीं होगा तब तक पेंट चालू होगा नहीं, इसीलिए मैंने विंडोज 7 को नाम दिया है सिस्टम सॉफ्टवेयर, क्या नाम दिया है, बिकॉज इट इज दैट सॉफ्टवेयर ऑफ सिस्टम, बिकॉज इट इज दैट सॉफ्टवेयर ऑफ सिस्टम विदाउट विच द सिस्टम विल नॉट वर्क, समझा। इसीलिए मैंने विंडोज 7 का दूसरा नाम दिया है ऑपरेटिंग सिस्टम, बिकॉज इट इज दैट सॉफ्टवेयर ऑफ सिस्टम विच ऑपरेट्स मैनी इंडिविजुअल सॉफ्टवेयर अंडर इट, पेंट है, वर्ड है, एक्सेल है, पावर पॉइंट है, एक्सेट्रा। अब मेरा पॉइंट नंबर 6 अब चालू हो रहा है, विदाउट सिस्टम सॉफ्टवेयर एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर इज ऑफ नो यूज, करेक्ट। जब तक विंडोज चालू नहीं होगा, वर्ड, एक्सेल, पावर पॉइंट कुछ भी चलेगा, चलेगा। पॉइंट नंबर 7 अब बता रहा हूं, बट विदाउट एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर सिस्टम सॉफ्टवेयर कैन रन,
मेरे कंप्यूटर में वर्ड नहीं है पर चल तो रहा है, समझ रहे हो क्या बोल रहा हूं? मेरे मोबाइल में बुक माई शो का एप्लीकेशन नहीं है पर एंड्रॉइड तो चल रहा है। मेरे मोबाइल में कैलसी नहीं है पर एंड्रॉइड तो चल रहा है। मेरे मोबाइल में एंड्रॉइड ही नहीं है, अरे कुछ नहीं चलेगा। अरे समझा, समझ रहे हो क्या बोल रहा हूं? पॉइंट नंबर 8, एग्जाम्पल्स ऑफ सिस्टम सॉफ्टवेयर आर विंडोज 7, विंडोज 8, लिनक्स, यूनिक्स, एंड्रॉइड एक्सेट्रा। पॉइंट नंबर 9, एग्जाम्पल्स ऑफ एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर आर वर्ड, एक्सेल, पावर पॉइंट, एक्सिस, टैली एक्सेट्रा। पॉइंट नंबर 10, अब देखते हैं कौन बताता है। सिस्टम सॉफ्टवेयर एक्ट एज ए प्लेटफॉर्म टू रन एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर। मतलब क्या है? अरे ये वही पॉइंट है, विदाउट सिस्टम सॉफ्टवेयर एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर कैन नॉट बी यूज्ड। पर इसको घुमा के बोला, 6 मार्क का आंसर है ना। अरे समझा। पॉइंट नंबर 11 बहुत सिंपल है, एक्चुअल डेफिनेशन ऑफ सॉफ्टवेयर जो तुम्हें सबसे फर्स्ट लिखनी है। सॉफ्टवेयर, सॉफ्टवेयर इज अ प्रोग्राम फॉर स्पेसिफिक यूज। फॉर एग्जाम्पल, हर सॉफ्टवेयर का एक स्पेसिफिक पर्पस है। फॉर एग्जाम्पल, विंडोज 7 अपने अंडर ये सब को मेंटेन रखता है। पेंट, पेंटिंग के लिए काम आता है। वर्ड, टाइपिंग के लिए काम आता है। एक्सेल, कैलकुलेशंस के लिए काम आता है। पावर पॉइंट, फॉर्मूला प्रेजेंटेशन के लिए काम आता है। बुक माय शो टिकट बुकिंग के लिए काम आता है। व्हाट्सएप चिटचैट के लिए काम आता है। एंग्री बर्ड गेम खेलने के लिए काम आता है। एम इंडिकेटर ट्रेन का स्केड्यूल देखने के लिए काम आता है। खत्म। आज प्ले स्टोर में हजारों सॉफ्टवेयर है, तुम लोग ने सब डाउनलोड करके रखा है जो तुम्हारे यूज के लिए। सॉफ्टवेयर इज अ प्रोग्राम यूज फॉर स्पेसिफिक पर्पस। 11 पॉइंट, सॉफ्टवेयर खत्म। अबे हाँ ना, समझा दोस्त? सिंपल है, कोई भी डाउट है तो पूछो। हार्डवेयर करे, अरे हार्डवेयर करे। अब सुनो, थर्ड है, व्हाट इज हार्डवेयर? अरे मैं खत्म करूं, कितना सिंपल है। हार्डवेयर, स्टोरी सुन, स्टोरी सुन। हार्डवेयर बिटवीन यूजर एंड सॉफ्टवेयर। हार्डवेयर अलाउस यूजर टू इंटरेक्ट विद सॉफ्टवेयर। हार्डवेयर वी कैन सी एंड टच। हार्डवेयर सॉफ्टवेयर इज ऑफ नो यूज, विदाउट सॉफ्टवेयर हार्डवेयर इज ऑफ नो यूज। 5 पॉइंट तो घुमा दिए उल्टा। हार्डवेयर और द पेरिफेरल डिवाइस विच कैन बी सीन एंड टच इन कंप्यूटर टर्म्स। ये आगे लिखना है, इन कंप्यूटर टर्म्स इज कॉल्ड हार्डवेयर। एग्जाम्पल, कीबोर्ड, माउस, मॉनिटर, प्रिंटर एक्सेट्रा। डन? अरे डन। नेटवर्किंग क्या है? व्हाट इज नेटवर्क? नेटवर्क सुना नहीं है? नेटवर्क सुना है पर छोड़ना होगा अपने को। क्या है नेटवर्क? क्या है नेटवर्क? नेटवर्क प्रोग्राम रॉन्ग। अरे कौन बोल रहा है भाई? ढूंढना पड़ता है उसको। कौन है भाई? हाथ तो, हाँ दोस्त, लैन वो टाइप है पर नेटवर्क क्या है? हाँ क्या बोल रहे हैं? मैं एक बात बोलूं, मेरे को ना थोड़ा कम सुने देते हैं, थोड़ा लाउड बोलने का, लाउड। और है ना, बगैर स्पेक्स तो हाथ ऊपर कर, करना ऐसे। इसके पीछे तो कुछ ऐसे लिखता है कि आंख बंद के खुले पता नहीं चलता है। अरे समझा, वो नंबर है। तो अब मुझे बताओ, लेन, मैं अरे नेटवर्क मैं बता दूं,
वो एंड में मेरे पर आने वाला था। मेरे बात सुनो, नेटवर्क है, ध्यान से सुन। एक बार क्या होता पता है, खड़ा हो जा, नहीं तू कैच पकड़ेगा। हाँ पक्का पक्का ना, ठीक है। क्या नाम है? निकेत। अब सुनो, एक बार है ना, मैं तुझे बोलूंगा तब, एक बार है ना बैठ जा, एक बार है ना मैं क्लास में आता हूं, मैं अकेला कैच कैच खेलता हूं, बहुत कंटाल जाता हूं बहुत। दूसरे दिन मैं वापस क्लास में आता हूं, अकेला कैच कैच खेलता हूं, बहुत कंटाल जाता हूं। तीसरे दिन मैं क्लास में आता हूं पर अभी अकेला नहीं रहता हूं, अब मेरे साथ निकेत भी आता है, करेक्ट? पहले मैं अकेला कैच कैच खेलता था, अब मैं और निकेत कैच कैच खेलते हैं, ठीक है? पहले मैं अकेला खेलता था, अब मैं और निकेत कैच कैच खेलते हैं, डन। फोर्थ डे, निकेत तो क्लास में आता ही है, मैं भी क्लास में आता हूं, ये भी क्लास में आता है, तेरा नाम क्या है? धर्मेश। तो पहले मैं और निकेत कैच कैच खेलते थे, अब मैं और धर्मेश कैच कैच खेलेंगे। टफ क्यों दे रहा है भाई, जॉन्टी रूट्स की औलाद नहीं, इजी थे ना ऐसे, मैं तो कितना हल्का दे रहा हूं, अरे समझा क्या नहीं। फोर्थ डे मैं और आनंद ना धर्मेश भी क्लास में आता है, मैं और धर्मेश भी कैच कैच खेलते हैं, ठीक है ना, अरे डन। फिफ्थ डे हम तीनों आते हैं, मैं और निकेत तो कैच कैच खेल ही रहे, निकेत और धर्मेश भी खेलते हैं और मैं भी खेलता हूं, डन। नेटवर्किंग का डेफिनेशन खत्म, दो मार्क का था, कैच कैच खेलना नेटवर्किंग। सोच सोच बता दो, देख टू और मोर देन टू, अरे समझा स्टोरी, समझा? टू और मोर देन टू, बट क्या? कंप्यूटर, अरे पढ़ाई कंप्यूटर की है ना, टू और मोर देन टू कंप्यूटर्स, बैठ जा क्योंकि ये दोनों दूर है तो मैं ये दोनों को खड़े कर रहा हूं। टू और मोर देन टू कंप्यूटर्स, किसके बारे में बात हो रही है? टू और मोर देन टू कंप्यूटर्स कनेक्टेड विथ ईच अदर, कनेक्टेड विथ ईच अदर, टू और मोर देन टू कंप्यूटर्स कनेक्टेड विथ ईच अदर, पर्पस ओनली वन पर्पस, शेयरिंग ऑफ डेटा, नहीं समझा? शेयरिंग ऑफ डेटा एंड रिसोर्स इज कॉल्ड नेटवर्किंग। अब रिसोर्स क्या है बता दो, सुन। टू और मोर देन टू कंप्यूटर्स कनेक्टेड विथ ईच अदर, ठीक है, हाथ ऊपर कर। ये है प्रिंटर, ये कौन है? कौन है ये? प्रिंटर। प्रिंटर एक रिसोर्स हुआ, ठीक है। अब सुन ध्यान से, टू और मोर देन टू कंप्यूटर्स कनेक्टेड विथ ईच अदर, तू सिर्फ इसको टच कर, प्रिंटर इससे कनेक्टेड है। अब देख, प्रिंटर इससे कनेक्टेड है तो क्या मैं प्रिंट कर सकता हूं? यस, क्योंकि हम तीन तो आपस में कनेक्टेड है ना। अरे था ना अपने को ज्योमेट्री में फ्रॉम वन एंड टू ए इक्वल टू सी, अरे था ना प्रूव करने का। तो देख, टू और मोर देन टू कंप्यूटर्स कनेक्टेड विथ ईच अदर, पर्पस शेयरिंग ऑफ डेटा एंड रिसोर्स इज कॉल्ड नेटवर्किंग, अरे समझा? अब मेरी बात सुन, ऐसे रखना तुम लोग, ये पता है क्या है? केबल, वायर, अरे समझा? ये सब कंप्यूटर्स है और ये है रिसोर्स विच कैन बी यूज फॉर प्रिंटिंग पर्पस, अरे समझा? अब मान ले हम चार नेटवर्क में, इसको भी खेला, तू भी खेल, हाथ ऊपर कर। अब ये प्रिंटर है, तू कोई भी एक के साथ अटैच हो जाए, से ये इससे अटैच्ड है, क्योंकि ये प्रिंट आउट निकाल सकती है, कनेक्टेड है ना हम सब, तो ये नेटवर्किंग का बड़ा फायदा है, समझा? एक एग्जांपल देता हूं, बैठ जाओ, एक एग्जांपल देता हूं, बस वो एग्जांपल अंतर्गत। तुम सिनेमा टिकट तो बुक करते हैं,
अब मैं गया पीवीआर सिनेमास में ग्राउंड फ्लोर पे, मैंने बोला 1 2 ए बी, कौन सी पिक्चर चल रही लेटेस्ट, मिस्टर एक्स, मैं बोलता हूं सुनना, मैं बोलता हूं ए 1 एंड 2 मिस्टर एक्स बुक करो, तो वो ये मैडम टिकट बेच रहे ग्राउंड फ्लोर पे, ये दो टिकट बुक करते ए 1 एंड ए 2। तभी 5 सेकंड बाद पीवीआर में ही कोई सेकंड फ्लोर से टिकट खरीद रहा है, सेम शो सेम टाइम सेम सीट उसको मिलेगी, तो क्या ये ऊपर भाग भाग के कहने के मत बेच, अच्छा ये ऑनलाइन बुक कर रही है सेम सीट इसको मिलेगी क्यों, क्योंकि ये लोग का डेटाबेस कॉमन है, नहीं समझा क्या, और ये लोग का डेटाबेस शेयरिंग मोड पर है, नेटवर्किंग में कोई एक अपडेट करता है तीनों को अपडेट मिल जाता है, अरे समझा, नेटवर्किंग का बहुत ही इंपॉर्टेंट रोल है। अबे हाँ ना, फोर्थ इज नेटवर्किंग डन, फिफ्थ और सिक्स्थ क्लाइंट एंड सर्वर, सुना है क्या है बोल, सर्वर सर्वर सुने पर क्या है पता नहीं, होगा छोड़ना आपने, हो गया, ये टर्म बहुत इंपॉर्टेंट है चैप्टर नंबर 7 के लिए इंटरनेट, इसके बगैर कुछ नहीं हो सकता। कौन है, हाँ तो हाथ तो ऊपर को पता चलेगा, बोल तू थोड़ा करीब है पर अभी नॉलेज की गरीब है। नेक्स्ट सर्वर, ठीक है देख एक्चुअल मीनिंग बताता हूं, सर्वर मेरी बात सुन ले पहले एक बार, अभी है ना से फॉर एग्जाम्पल, ठीक है ये एक कंप्यूटर है, इसके कंप्यूटर में क्रिकेट गेम इंस्टॉल है, कौन से गेम इंस्टॉल है, क्रिकेट गेम इंस्टॉल है, ठीक है मुझे नीचे हो गई, इसके कंप्यूटर में क्रिकेट गेम इंस्टॉल है और इसके कंप्यूटर में हाथ ऊपर कर, साईं बाबा की भक्त है, इसके कंप्यूटर में फुटबॉल गेम इंस्टॉल है, कौन से गेम, इसके कंप्यूटर में क्रिकेट गेम इंस्टॉल है और इसके कंप्यूटर में फुटबॉल गेम इंस्टॉल है, चल विच गेम यू लाइक टू प्ले, क्रिकेट और फुटबॉल, लाउड तो लाउड बोल, फुटबॉल, तो सुनो मैं जाऊंगा उसके पास, इसकी रिक्वेस्ट लूंगा www.football.com, ये रिक्वेस्ट ली मैंने और यहां पर है ना फुटबॉल गेम, तो मैं इसको बोलूंगा एक यूजर है जो तेरे कंप्यूटर में फुटबॉल गेम है वो खेलना चाहती है, सो प्लीज वो यूजर की रिक्वेस्ट का रिस्पॉन्स कर, ये रिस्पॉन्स करेगी और ये गेम मैं यहां तक इसके कंप्यूटर में पहुंचा दूंगा ताकि इसके कंप्यूटर में फुटबॉल गेम दिखे, करेक्ट करेक्ट करेक्ट। अब सुनो आगे ध्यान से सुनो मैं क्या बोल रहा हूं, ये हो गया, अभी मैं इसको पूछूंगा विच गेम लाइक टू प्ले, क्रिकेट और फुटबॉल, क्रिकेट, मैं जाऊंगा इसके पास, इसकी रिक्वेस्ट लूंगा www.cricket.com और मैं रिक्वेस्ट यहां तक पहुंचा दूंगा, इसको बोलूंगा एक यूजर है जो तेरे कंप्यूटर में क्रिकेट गेम है वो खेलना चाहती है, तो प्लीज वो यूजर की रिक्वेस्ट का रिस्पॉन्स कर, एम आई करेक्ट, ये रिस्पॉन्स करेगी, रिस्पॉन्स करेगी और ये रिस्पॉन्स मैं यहां तक दे दूंगा ताकि इसके कंप्यूटर में क्रिकेट गेम दिखे। मेरी बात सुन, स्टोरी सुन, आंसर खत्म। क्लाइंट, ये वो तुम सब, क्लाइंट आर दोस कंप्यूटर्स विच ऑलवेज रिक्वेस्ट फॉर सम डेटा, सर्वर आर दोस कंप्यूटर्स विच ऑलवेज गिव रिस्पॉन्स टू क्लाइंट। अभी भी आंसर क्लियर नहीं है, मुझे पता है मैं क्लियर कर रहा हूं एकदम इजी वे में, क्लाइंट हमेशा मांगता है, सर्वर हमेशा देता है,
है तो दोनों कंप्यूटर ही, नहीं समझा? पर डिस्टिंग्विश पता कैसे हुआ है? क्लाइंट ऑलवेज रिक्वेस्ट फॉर सम डेटा, सर्वर ऑलवेज रिस्पॉन्स फॉर द डेटा. क्लाइंट ऑलवेज रिक्वेस्ट फॉर सम डेटा, सर्वर ऑलवेज रिस्पॉन्स फॉर सम डेटा टू क्लाइंट. अब सुन, हम सब इंसान है, अरे ना, फिर भी आप मुझे सर क्यों कहते हो और आप मेरे क्लाइंट क्यों हो गए? सोच समझ के बोलना. आप सर क्यों कहते हो? कोई भी टीचर है या एक्स वाई ज़ेड, आप उसको टीचर सर क्यों कहते हो? पढ़ाते, रॉन्ग. रिस्पेक्ट, रॉन्ग. आजकल कोई रिस्पेक्ट नहीं करता, नीचे जाके बोलेगा छोटे जरा, भरोसा नहीं है स्टूडेंट का. नहीं नहीं, सिंपल टर्म में बोल, नॉलेज क्या, बट क्या नॉलेज क्या. देख सुन, आप मुझे सर इसके लिए बोल रहे हो क्योंकि आपको जो चीज का नॉलेज चाहिए वो नॉलेज मेरे पास है. तो मैं सर, आप क्लाइंट. अब से फॉर एग्जांपल, मैं आईटी का सर हूं, आईटी. अब से फॉर एग्जांपल, मुझे सीखना है टैक्स. नाउ शी इज वेरी गुड इन टैक्स. अब ये सर, मैं क्लाइंट, नहीं समझा? फर्क कुछ नहीं, हम सब इंसान ही है, हम सब कंप्यूटर ही है. पर जो रिक्वेस्ट को रिस्पॉन्स करता है वो सर्वर. अब मुझे सीखना एफएम. नाउ शी इज वेरी गुड इन एफएम. अब ये सर, हम सब क्लाइंट. अरे समझा? आईटी में मैं सर, तुम क्लाइंट. ये सब कंप्यूटर ही है पर अलग अलग नाम है. क्लाइंट जो रिक्वेस्ट करता है, सर्वर जो रिस्पॉन्स करता है. अब एक एग्जाम्पल, अकेडेमिक एग्जाम्पल, www.facebook.com. अब जो वेबसाइट, फेसबुक वेबसाइट जो कंप्यूटर के अंदर है, फेसबुक वेबसाइट एक कंप्यूटर के अंदर है, करेक्ट? करेक्ट. वो कंप्यूटर हो गया सर्वर. वो कंप्यूटर क्या हो गया? सर्वर. समझा? फेसबुक वेबसाइट एक कंप्यूटर के अंदर है, वो कंप्यूटर हो गया सर्वर. और जो रिक्वेस्ट करता है वो है क्लाइंट. अब सुन, अपने केस में, अपने केस में इसने रिक्वेस्ट किया तो इसने रिस्पॉन्स किया. इसका रिक्वेस्ट मैंने लिया और यहां पर गया, इसका रिस्पॉन्स मैंने लिया और यहां पर दिया. मतलब मैं हूं इंटरमीडिएटर, मैं हूं आईएसपी, इंटरनेट सर्विस प्रोवाइडर, MTNL, टाटा फोटोन, हेथवे, रिलायंस, एयरटेल, वोडाफोन, ये मैं हूं. जो आपसे पर मंथ कुछ पैसा चार्ज करता है एंड प्रोवाइड्स द सर्विस. जिस दिन आपके लैपटॉप या डेस्कटॉप कंप्यूटर पे MTNL का इंटरनेट निकला हुआ रहेगा या बंद रहेगा, उस दिन को वेबसाइट खुलेगी, सर्विस प्रोवाइडर बंद है, नहीं समझा? तो आईएसपी इज इंटरनेट सर्विस प्रोवाइडर, हु चार्जेस सम नॉमिनल फी एंड प्रोवाइड यू इंटरनेट सर्विस. आज मेरा मोबाइल एयरटेल है तो एयरटेल में मैंने 3G यूज कर रहा हूं. अब एयरटेल का नेटवर्क ही नहीं है मैं यूज कर पाऊंगा, तो एयरटेल मेरा सर्विस प्रोवाइडर हो गया जो मेरे से पैसा चार्ज करता है. कोई शक? पक्का? आगे ये हो गया पॉइंट नंबर 7, आईएसपी. अब सुनो पॉइंट नंबर 8, 9, 10, लैन, मैन, वेन. लैन, मैन, वेन, ये आंसर भी 4 मार्क का है, 6 मार्क का भी आ सकता है इंटरनेट में. बहुत सिंपल है, सुन लो. लैन